वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला के रहम करम फजल और शुक्र के साथ जी आज का व्लॉग करते हैं शुरू। जिसकी दिन मेरा प्रीवियस व्लॉग नहीं देखा हो माशाल्लाह से ज़रूर देखें। माशाल्लाह बहुत ही फन हुआ उसमें। और अब मैं आया कॉलेज से, तो आते साथ ही थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए, इसी वजह से ना मैंने दूध सोडा बनाने लगा। दूध सोडा जो होता है वो बनाने लगा, तो इस वजह से मैं अपना काम शुरू करता हूँ। तो दूध डाल दिया, अब चीनी डालेंगे। चीनी डालकर फिर हम 2 बोतल डालकर फिर इंशाल्लाह जो आइस है वो डालकर पी लेंगे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से। तो माशाल्लाह से गाय ने चीनी डाल दी है, मतलब थोड़ी सोडा डाल लेते हैं, 1 चम्मच डाल देते हैं। तो अब बोतल कोका कोला बोतल डालेंगे माशाल्लाह से। मैंने तो सारी डाल दिया, फुल इंजॉय करके पिएंगे फजल करम से भी। अब इसको अच्छी तरह मिक्स अप कर देते हैं और फिर इंशाल्लाह से पहले थोड़ा सा मिक्स करते हैं, फिर थोड़ी चलो जी आगे तो डालेगी है। तो अब इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, बंद कर देगा। इसको बंद करके हम रख देते हैं वहाँ, तो ये यहाँ पर रख देते हैं इसको। अच्छी तरह से मिक्स करना है, तो आगे थोड़ा सा ठंडा हो जाए, ठंडे करना है भंडे आपको। इसको तो ठंडा करेंगे, थोड़ा सा चेक करते हैं सारा नहीं। बहुत बात ऐसे होता है कि बना चेक करते करते सारा खा ही जाता है, तो अब थोड़ा सा चेक करते हैं, सिर्फ थोड़ा सा ठीक बन गया फिर तो। भाई माशाल्लाह से जुमे का टाइम हो गया है और अब मैं इंशाल्लाह जुमा पढ़ने जा रहा हूँ। तो जुमा पढ़ कर आते हैं, फिर आज से एक सरप्राइज़ है, वो आपको बताना नहीं है, फिर वो आकर फिर इंशाल्लाह वो सरप्राइज़ करेंगे। पर उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ पहले कहीं प्रेस कर दें ताकि हर वीडियो आप तक बवक्त पहुँच सके। तो अब मैं जुमा पढ़ने जा पढ़कर आ चुका हूँ। तो अल्लाह के फजल करम से जुमा हो गया था, तो मैं अब आया हूँ, तो तकरीबन बैठा हूँ थोड़ी देर तक। तो अभी जाने क्या है कि ना जो सरप्राइज़ है वो चलते हैं काम करने। सरप्राइज़ है आपको बताना नहीं, तो मैं अब वहाँ पर जाऊँगा। पर उससे पहले पापा ने क्या है कि गाड़ी के अंदर बड़ा हुआ है सामान दुकान का, तो वो दुकान पर जाके रखते हैं, वहाँ पर जाके स्टे करेंगे, उसे रख कर फिर इंशाल्लाह आगे जहाँ पर सरप्राइज़ होगा वो मर जाएंगे। तो मैं दुकान पर जाऊँगा पहले, वहाँ पर जाके सामान रखेंगे, फिर इंशाल्लाह आगे जाएँगे। भाई माशाल्लाह से सामान रख दिया अल्लाह के फजल करम से, और अब हम पतों की तरफ रवाना होंगे। पर जो सरप्राइज़ है वो भी आपको बताना नहीं है, और इंशाल्लाह वहाँ पर जाके आपको पता चलेगा। पर अब हम रवाना होने लगे हैं, तो इंशाल्लाह वहाँ पर जाके फिर आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह।
रहे हैं कि हमने एक्सरे वगैरह करवाए हैं, वो डॉक्टर साहब ने कहा था, पर जो सरप्राइज़ है वो भी आपको नहीं बताना कि क्या क्या एक्सरे से क्या करवाना था, वो भी आपको नहीं बताना। तो इंशाल्लाह आप डॉक्टर से मिलेंगे तो फिर बात। तो जी माशाल्लाह से डॉक्टर साहब से चेक करवा लिया, ये सब कुछ सामने आपके आ चुका है। और ये देखें माशाल्लाह से ये वो जो पम्फलेट सा दे देते हैं वो साफ सब कुछ हो गया। अब ये बस दवाई ही दवाई, मेडिसिन ही मेडिसिन लिख दिया उसने, पता नहीं क्या क्या लिख दिया। ये देखें माशाल्लाह से डिटोडाइन रात को खानी है, और भी लिखा हुआ है कुछ, रोनीडेक्स सिरप है वो भी रात को खाना है माशाल्लाह से। और ये मैं अब मेडिकल स्टोर पे आया हुआ हूँ माशाल्लाह से, ये जो उनका मेडिकल स्टोर है ना वहीं पे हूँ, क्योंकि वहीं से मिलती है और किसी कई जगह आपके साथ उन्होंने वही लगाया, बस फिलहाल ये लगाना ले ले। अच्छा इसके पैसे डिडक्ट कर देना, ठीक है। कदे दिन ਦੀ ਬੁਖਾਰ ਦੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਹਾਰਟ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਵਾਈ ਖਾਂਦੇ ਵੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਬੁਖਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਹਾਲੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਲੈ ਲਾਂਗੇ, ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। 430 जी 430। माशाल्लाह से मैंने मेडिसिन ले लिया। बाकी अब अल्लाह का फजल करम से जैसे अल्लाह को मंजूर हुआ हो वैसा होना ही वैसे ही है। पर अब चलते हैं गाड़ी की तरफ और गाड़ी में जाके बैठते हैं, बाकी बाद में देखेंगे। अब घर चलेंगे, जो सरप्राइज़ था वो आपके सामने वीडियो के सामने आ जाएगा। सरप्राइज़ ये था कि डॉक्टर को चेक करवाना था माशाल्लाह से, तो वो मैं आ गया हूँ और अब वापस घर जा रहे हैं। माशाल्लाह से मैं बैठ गया हूँ गाड़ी के अंदर और अब हम घर की तरफ वापसी घर की तरफ रवाना है। पर उससे पहले अब्बू जान ने कहा है कि मंडी से कोई सामान वगैरह भी लेना है, वो इंशाल्लाह लेंगे, फिर इंशाल्लाह हम घर की तरफ रवाना हो जाएंगे। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं कि कितना ही रश है, ये देखें माशाल्लाह। रात को भी तकरीबन रश ही है, रश सिटी के अंदर, किसी भी सिटी के अंदर चले जाओ ना माशाल्लाह रश ही रश होता है माशाल्लाह से इसके अंदर। तो अब हम देखें आहिस्ता आहिस्ता से बादल ढल रहे हैं, इतना प्यारा क्लाउड बना हुआ है माशाल्लाह से, कितना प्यारा लग रहा है माशाल्लाह। तो जी माशाल्लाह से ये देखें हमने सब्ज़ी वगैरह ले ली है। सब्ज़ी वगैरह क्या हो कि मसाला वगैरह लेना था, वो मसाला ले लिया है। ये टमाटर वगैरह मिर्ची वगैरह हैं और साथ ही साथ है और ये स्टैंड था मैंने पकड़ा हुआ, और इसके अंदर वो मेडिसिन थी, वो ये धनिया वगैरह हैं, वो एप्पल पड़े हुए हैं और गोश्त अंदर चिकन था। उन्होंने कहा ज़्यादा से ज़्यादा इसकी ना खुराक बेहतर करें, फिर ये खांसी जो है माशाल्लाह से रुक जाएगी। तो माशाल्लाह से सब कुछ ले लिया। बाकी इसके अंदर अनार वगैरह नाशपाती है और दूसरा अंगूर वगैरह माशाल्लाह से बहुत ही कुछ लिया हुआ है अल्लाह के फजल वगैरह से, ये देखिए माशाल्लाह से। बाकी अब घर पहुँचेंगे तो फिर बाकी बातें घर जाके करेंगे फिर इंशाल्लाह, ठीक है, बाय। तरह से अब हम पहुंच गए हैं टोल प्लाज़ा पर। आपको पता ही है कि पिछले व्लॉग में बताया था कि टोल प्लाज़ा है जो माशाल्लाह से वहाँ पर पहुंच गए हम। अब देंगे वो अल्लाह खैर करे ध्यान से। तो अब यहाँ से काम अब इनको देंगे, पर्ची वगैरह इनसे पैसे कटवाएंगे, इनको पैसे देंगे, कटवाने के पैसे देंगे इनको, फिर घर की तरफ रवाना होंगे बस। और अभी ये गाड़ी निकलेगी, इसके बाद आएगी हमारी बारी। लो जी माशाल्लाह से आ गई हमारी बारी माशाल्लाह। आजा नीचे, चलो ऊपर हो जा, ऊपर हो गया, चलो जी माशाल्लाह से ऊपर हो गया। अब हम घर की तरफ रवाना है। तो गाइस माशाल्लाह से मैं तो अब घर पहुंच गया हूँ अल्लाह के फजल करम से। बाकी आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या कैसे कैसे। तो गाइस माशाल्लाह से ये सीन था कि डॉक्टर के पास गए थे, आपको पता ही है कि किस वजह से गए थे, वो मैंने आपको बताया था पिछले व्लॉग में, पिछले व्लॉग में। तो उसने क्या किया है कि ये सीन था कि अबू जान के पास हम गए थे, तो उधर से आगे एक डॉक्टर उनके पास बैठे हुए थे, तो उन्होंने आगे डॉक्टर जो स्पेशलिस्ट हैं उनका मशवरा दिया था, तो इस वजह से आज उनके पास गए हैं। जुमे वाले दिन बैठते हैं, आज उनके पास गए हैं तो उन्होंने मेडिसिन दी है। कहते हैं बाकी जब हफ्ते बाद आएंगे वीकेंड के बाद, फिर आपके दोबारा चेक करेंगे, फिर इंशाल्लाह कोई और मेडिसिन चेक करेंगे। तो ये क्या लिखा हुआ है, स्टैम्प लगाई थी इसने, सुबह नाश्ते के बाद, एक रोज़ाना रात खाने के बाद। तो ये उनकी वो पर्ची वगैरह थी, क्या क्या है, डिटोडाइन, पार्लोकेट और रोनाडिक
C120 ml जो सिरप है माशाल्लाह से। वाह 430 सिर्फ 3 चीज़ें माशाल्लाह। ये भी एक हफ्ते की है ना माशाल्लाह से। ये देखें, ये देखिए, ये है डिटोनाइन और इसके अंदर दूसरी होगी, इसके अंदर पार्लोकास्ट है। तो ये सिरप है, जो सिरप बहुत ही ना आखिर की बात है। ये मेरे से तो पिया ही नहीं जाता, खैर से मुझे पिए जब मैं पीते जाऊँ ना वॉमिटिंग होनी शुरू हो जाती है, तो बस आखिर है। इस वजह से अब इसको पीना पड़ेगा। आखिर बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, छुरी के नीचे आएगी ना। अब मैं नीचे आ चुका हूँ, मुझे पीना पड़ना, तो पीना बस अल्लाह के फजल करम से। अल्लाह पाक सेहत अता फरमाए। आप भी मेरे लिए दुआ कीजिएगा। बाकी एक उन्होंने बात बताई थी, पर वो मैंने आपको बतानी नहीं है, वो सरप्राइज़ है आपके लिए। इंशाल्लाह जब वो काम करेंगे ना तब आपको ज़रूर दिखाऊंगा। पर अभी तो क्या कह सकते हैं, वो बात ना थोड़ी सी और तरीके की है, वो मैंने आपको बतानी नहीं है, वो सरप्राइज़ ही है। बाकी आप भी मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि ठीक हो जाऊँ अल्लाह के फजल करम से। वो बात ना ही हो तो अच्छा है। ये देखिए हल्की सी जो खांसी है ना, ये नहीं ख़त्म हो रही, बस पता नहीं क्या सीन है। तो उन्होंने कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा ना मास्क का इस्तेमाल करें। मैं इस वजह से मास्क का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अभी तो वीडियो बनानी थी इसलिए मैंने नीचे किया, मैं ज़्यादा मास्क इस्तेमाल कर रहा हूँ और माशाल्लाह से घर आ चुके हैं अल्लाह के फजल करम से। बाकी आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।